साउंड इफेक्ट्स जो कि एक वीडियो को परफेक्ट बनाने के लिए काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बट क्या आप इन साउंड इफेक्ट्स को घर पे बना सकते हो? मैं हूं ना, मैं बताऊंगा कैसे बनाना। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा एक माइक, और जिस स्टोरी प्लॉट के लिए हम साउंड इफेक्ट यूज कर रहे हैं और जिस चीज का रिकॉर्ड कर रहे हैं वो चीज। मुझे जितने भी साउंड इफेक्ट चाहिए थे उनके मैंने क्लोजली माइक रख करके साउंड इफेक्ट्स रिकॉर्ड किए और फिर मैं लग गया एडिटिंग पे, जो कि सबसे डिफिकल्ट पार्ट था। बट ये फाइनल रिजल्ट। पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर करना।